राइट और लेफ्ट? राइट। अरे थोड़ा सा के लिए बच गई बेचारी लड़की, वरना इस चड्डी शकल के लड़के ने तो कुत्ते ही खिला दिए होते। भाई ये तो भाई देखिए ये जानी थोड़ा सा चिटक क्या गया, इस गैंडे के पिछवाड़े में तो बुलबुले निकल गए। अगर पूरी थाली गिर गई होती तो ये विस्फोटक गैंडा भस्म हो जाता।